ये कांसी गांव की बेटियां हैं और अपने ससुराल से गांव में आ रहे हैं और आज बहुत बढ़िया मेला यहाँ पे। ये भीमगढ़ ग्राम खांसी की बेटियां हैं। हाँ भाई, तेरा नाम क्या है? पवार। तुम लोग मेले जा रहे हैं आज? हाँ, अच्छा। हाँ, सब ये कांसी गांव की बेटी भीमगढ़ की बेटियां हैं ये। हाँ, वीरांगना है। और आज तुम मेले में आ रहे हैं? मेले में हाँ, माँ भद्रकाली का मेला है। अरे वाह, प्रसिद्ध मेला है। ये छोटा बालक कितना खुश लग रहा है जो है मेले में जा रहा है। ये ले। प्रिय दर्शकों, मैं आचार्य महमानंद तिवारी इस समय भीमगढ़ ग्राम खांसी में पहुंचने वाला हूं। ये भीमगढ़ ग्राम खांसी रवाई क्षेत्र में है। आज यहाँ माँ भद्रकाली का मेला है। यहाँ भी पूजा होगी और बहुत बढ़िया मेला होता है। इस मेले को मैं आपको मेले का दर्शन कराऊंगा, माँ भद्रकाली का दर्शन कराऊंगा और मेले का आप आनंद लें। हरिओम। भीमगढ़ ग्राम खांसी में माँ भद्रकाली की दिव्य पूजा। अगस्त का महीना है, रिमझिम बारिश लगी हुई है और फिर भी देव पूजा चल रही है। जय माँ भद्रकाली। हरिओम। जय माँ भद्रकाली। भीमगढ़ ग्राम खांसी में माता का आशीर्वाद दे रहे हैं और माता की सवारी आ चुकी है। जय माँ।